वीडियो आई है अच्छा लाइक अच्छे दोस्तों। कभी भी आप ऐसी साउंड सुनाई पड़े, हम बहुत लोगों के तो कलेजे मुंह में आ जाते, मतलब इतने डर जाते हैं। रियली डरने वाली बात ही होती है। इसकी साउंड कितने दूर तक सुनाई पड़ती, कितने मीटर दूर तक आप सुन सकते हैं। और ऐसी साउंड जो आपको डरा देती है, और ये साउंड से आपको डरना भी चाहिए, क्योंकि ये साउंड आपके लिए अलर्ट का काम करता है। आपको अलर्ट करता है कि आप उनके नज़दीक ना जाएं। आप अगर नज़दीक जाएंगे तो आपके लिए खतरा हो सकता है। जिस तरह हम बचपन में अपने दोस्तों से लड़ाई करते थे, तुम मुझे मारेगा, तुम मुझे मारेगा तो मैं अपने पापा को बुलाऊंगा, मेरे पापा बहुत शक्तिशाली हैं, ये है वो है। ऐसा हम लोग खेल कूद करते थे। ऐसा ही सांप भी अपने बचाव के लिए ऐसा साउंड निकालता है जिससे कि आप उसके नज़दीक ना जाएं। और सांप भी अपने आप को बड़ा दिखाने की कोशिश करता है, खतरनाक दिखाना चाहता है, जिससे कि आप उससे दूर हट जाए, उसे नुकसान ना करके आप उससे दूर भाग जाएं। तो जीवन धरती पे सभी को जीने का